अगर आपको हिस्ट्री एक्सेप्ट करने में मुश्किल होती है तो आपको यह वीडियो जरूर देखना चाहिए। क्या होगा अगर एंशिएंट टेक्स्ट्स में सचमुच उड़ने वाली क्राफ्ट्स का जिक्र हो? बने रहिए। एंशिएंट संस्कृत टेक्स्ट्स में विमान का जिक्र है, चमकते हुए स्काई चैरियट्स, अजीब इंजन की आवाजें और युद्ध के सीन। स्कॉलर्स इस बात पर बहस करते हैं, यह मिथ है या एडवांस्ड इंजीनियरिंग। कोई कंफर्म्ड मशीन नहीं मिली है, लेकिन ये कहानियां एक सवाल पैदा करती हैं। क्या एंशिएंट नॉलेज डिकोड होने का इंतजार कर रही है? सोचिए, हिस्ट्री हमारी कल्पना से भी ज्यादा स्ट्रेंज हो सकती है।